Assalamualaikum. I'm Nurulain. The topic of discussion is cough. Now we start the slideshow. Yes. What is cough? An explosive expiration that provides normal protective mechanism of clearing the tracheobronchial secretion and foreign material. आपके पास एक एक्सप्लोसिव एक्सपायरेशन मीन्स के बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में, नॉर्मल एक्सपायरेशन से ज़्यादा एक्सप्लोसिव एक्सपायरेशन डेट प्रोवाइड नॉर्मल प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म इसलिए होता है आपके एक्सप्लोसिव एक्सपायरेशन नॉर्मल प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है हमारे लंग्स का कि वो ट्रैकियोब्रैंकियल सिक्रीशंस के साथ क्लियर करते हैं ट्रैकियोब्रैंकियल सिक्रीशन के साथ जो भी फॉरेन मटेरियल हमारे ट्रैक में एंटर हुआ है। ट्रैकियोब्रैंकियल जो भी फॉरेन मटेरियल आपका एंटर हुआ वो ट्रैकिया और ब्रोंकियल की सिक्रीशंस के साथ जो है वो एक्सप्लोसिव एक्सपायरेशन के साथ बाहर आ जाता है, क्लैरिफाई हो जाता है। Trachea and bronchi are sensitive that a particular amount of foreign particles can initiate cough reflex. हमारे पास जो ट्रैकिया और ब्रोंकाई होते हैं हमारे वो इतने सेंसिटिव हैं कि स्पेसिफिक क्वांटिटी होती है, पर्टिकुलर अमाउंट होती है फॉरेन पार्टिकल की जो कि कफ रिफ्लेक्स को जो है वो इनिशिएट कर सकते हैं। हर स्मॉल पार्टिकल जो है माइन्यूट पार्टिकल कफ रिफ्लेक्स को इनिशिएट नहीं करता है। एक स्पेसिफिक क्वांटिटी या पर्टिकुलर अमाउंट है जो कि कफ रिफ्लेक्स इनिशिएट कर सकते हैं। इट मे बी इनिशिएट एज वॉलंटरली और इनवॉलंटरली। वॉलंटरली भी हो सकता है यानी आप जो है वो चाहे कफ करना तो वो भी हो सकता है, और इनवॉलंटरली मीन्स कि अचानक कोई पार्टिकल चला गया तो आप ना चाहते हुए कफिंग हो गई। कफ रिफ्लेक्स कंसिस्ट ऑफ 3 फेजेस। आपके पास फर्स्ट फेज क्या है? इनहेलेशन, बड़ी लंबी सांस खींची आपने। फोर्स एक्सहेलेशन, बहुत तेजी के साथ बाहर निकालना हवा को। अगेंस्ट फोर्स एक्सहेलेशन किसके अगेंस्ट होते हैं? अगेंस्ट क्लोज ग्लॉटिक्स। जो ग्लॉटिक्स हमारा बंद हो जाता है ड्यूरिंग एक्सपायरेशन उसके अगेंस्ट जो है फोर्स एक्सहेलेशन करते हैं जिसकी वजह से क्या होता है? वायलेंट रिलीज ऑफ एयर होती है फ्रॉम द लंग्स और ग्लॉटिक्स ओपन हो जाता है जो कि एक डिस्टिंक्टिव साउंड प्रोड्यूस करता है। कफ में भी यूजफुल, प्रोडक्टिव। कफ जो यूजफुल हो सकती है मीन्स प्रोडक्टिव, और यूजलेस, ड्राई और नॉन प्रोडक्टिव। प्रोडक्टिव कब होता है? इसमें तो आपके पास जो पार्टिकल्स वो इजीली सिक्रीशन से रिमूव आउट हो जाते हैं। जो अनयूजलेस इसलिए क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि ड्राई और नॉन प्रोडक्टिव में पार्टिकल्स का सिक्रीशन के साथ बाहर आना नहीं हो पाता क्योंकि ड्राई और नॉन प्रोडक्टिव में सिक्रीशन प्रोड्यूस नहीं होती। कफ हैज 3 टाइप्स। एक्यूट फेज क्या है? लेस देन 3 वीक्स का रहता है। सब एक्यूट फेज को हम कहते हैं 3 to 8 वीक्स तक के लास्ट करेगा। क्रोनिक फेज में क्या है? लॉन्गर देन 8 वीक्स। नेक्स्ट, ड्रग्स कौन सी हम इसमें लेते हैं? एक्सपेक्टोरेंट्स लेते हैं, म्यूकोलाइटिक एजेंट्स लेते हैं, एंटीटसिव एजेंट्स लेते हैं। एक्सपेक्टोरेंट्स क्या होते हैं हमारे पास? Expectorants increases the bronchial secretion or reduce its viscosity, facilitating its removal. जो expectorants होते हैं वो बेसिकली bronchial secretion को किस तरह से bronchial secretion को बढ़ा देते हैं क्योंकि वो viscosity of the secretion decrease, viscous secretion है उसको decrease कर देते हैं जिसकी वजह से क्या होता है जब viscosity decrease हो जाती है तो उनका removal easy हो जाता है। खराश कफिंग जैसे खराश आने लगती है थ्रोट में, वो नहीं प्रोड्यूस होती। जिसमें से हमारे जो एजेंट्स है वो कौन से? सोडियम सिट्रेट और एसीटेट इंक्रीज करेंगे सिक्रीशन बाय सॉल्ट एक्शन। पोटेशियम आयोडाइड एक्ट डायरेक्टली ऑन ब्रोंकियल सेक्रेटरी सेल्स। ब्रोंकियल सेक्रेटरी सेल्स के ऊपर पोटेशियम आयोडाइड डायरेक्टली एक्ट करता है और इंक्रीज कर देता है वॉल्यूम ऑफ सिक्रीशन। ग्लूकोल, 2 बाल्सम और आपके पास वसा का सिरप एंड टर्पीन हाइड्रेट डायरेक्टली इंक्रीज करते हैं ब्रोंकियल सिक्रीशंस को एंड म्यूकोजल सिलरी एक्शन को, दोनों को। अमोनियम सॉल्ट रिफ्लक्सली मीन के किसी चीज के नतीजे में रिफ्लक्सली एनहांस ब्रोंकियल सिक्रीशन एंड स्वेटिंग। Guaifenesin आपके पास this is the only OTC expectorant recognized as safe and effective by FDA.
फूड ड्रग एसोसिएशन है इसको जो है एक ऐसा ओनली आपके पास ओवर द काउंटर मिलने वाला एक्सपेक्टोरेंट है जो कि सेफ है, गुआनिफिन। सही। नेक्स्ट हमारे पास है म्यूकोलाइटिक एजेंट्स। एन एजेंट विच डिसॉल्व थिक म्यूकस, म्यूकोलाइटिक मींस म्यूकस को ब्रेक डाउन करें, which dissolve thick mucus and is usually used to help relieve respiratory difficulty। वो आपके पास जो है रेस्पिरेटरी डिफिकल्टी को डिक्रीज करने के लिए यूज होने वाला एजेंट आपके पास जो है बेसिकली रिजॉल्व करता है रेस्पिरेटरी डिफिकल्टी को। कैसे कि वो जो म्यूकस प्रोड्यूस हो रहा है उसकी थिकनेस को डिक्रीज करता है बाय डिसॉल्विंग, यानी लाइसिस कॉज कर देता है म्यूकस की। इट डज सो बाय डिसॉल्विंग वेरियस केमिकल बॉन्ड। कैसे आपके पास म्यूकोलाइटिक एजेंट कैसे वर्क करता है? बाय डिसॉल्विंग वेरियस केमिकल बॉन्ड जो मौजूद होते हैं म्यूकस में उनको डिसॉल्व कर देता है विद इन द सिक्रीशंस के अंदर ही डिसॉल्व कर देता है, which in turn can lower the। इसका रिजल्ट क्या होता है कि विस्कोसिटी डिक्रीज हो जाती है बाय अल्टरिंग द म्यूसिन कंटेनिंग कंपोनेंट्स। जो म्यूसिन मतलब म्यूकस, म्यूसिन कंटेनिंग कंपोनेंट्स यानी म्यूकस के अंदर जो कंपोनेंट मौजूद हैं उनको ऑल्टर कर देता है, उनकी जो है उनको ऑल्ट्रेशन करने की वजह से विस्कोसिटी को डिक्रीज कर देता है, उनके अंदर मौजूद केमिकल बॉन्ड को डिसॉल्व करते हैं। ब्रोमोहेक्सिन एंड एम्ब्रोक्सोल डेरिवेटिव ऑफ अल्कलॉइड वेसिसीन पोटेंट एजेंट है कैपेबल ऑफ प्रोड्यूसिंग थिन ब्रोंकियल सिक्रीशन। ये आपके पास थिन ब्रोंकियल सिक्रीशंस को प्रोड्यूस करता है, यानी थिक नहीं थिन। डिसॉल्व हार्ट फ्लेगम और म्यूकस प्लग, जो आपके पास बलगम का जो हार्ट प्लग है उसको डिसॉल्व करने में हेल्प आउट करता है। एसिटाइल सिस्टीन्स क्या है? डेरिवेटिव ऑफ सिस्टीन्स है, रिड्यूस करते हैं डाइसल्फाइड ब्रिजेस इन म्यूकोप्रोटीन प्रेजेंट इन स्पूटम। स्पूटम बलगम के अंदर मौजूद जो डाइसल्फाइड ब्रिजेस होते हैं उनको जो है वो डाइसल्फाइड ब्रिजेस आपके पास जो है वो म्यूकोप्रोटीन यानी म्यूकस के अंदर मौजूद है उनको ब्रेक डाउन कर देता है, रिड्यूस कर देता है। इस वजह से उसकी विस्कोसिटी क्या होती है? डिक्रीज हो जाती है। रिड्यूस एयरवे इन्फ्लेमेशन, इसका एक और वर्क है, वही क्या है, फंक्शन क्या है? एयरवे इन्फ्लेमेशन को रिड्यूस करता है। एंटीटसिस, एंटीटसिस कौन से? कफ सेंटर सप्रेसेंट, जो कि हमारे कफ ब्रेन में मौजूद कफ सेंटर्स को सप्रेस कर देते हैं। ओपियोइड एनाल्जेसिक्स, फर्स्ट ऑफ ऑल कोडीन, हम इसमें कौन सी ड्रग्स कैटेगराइज होती है एंटीटसिस के अंदर? ओपियोइड एनाल्जेसिक्स। ओपियोइड एनाल्जेसिस की फर्स्ट ड्रग है कोडीन। एंड ओपियम अल्कलॉइड, कोडीन क्या है? एक ओपियम अल्कलॉइड यानी ओपियम से निकलने वाला अल्कलॉइड है, जिसमें आपके पास जो है कोडीन, हाइड्रोमॉर्फोन एंड हाइड्रोकोडोन डिक्रीजेस सेंसिटिविटी टू सेंट्रल कफ सेंटर। जो सेंट्रल कफ सेंटर की सेंसिटिविटी है ना कि वो कफ प्रोड्यूस करता है किसी एजेंट, उसकी सेंसिटिविटी को डिक्रीज कर देता है बेसिकली आपके पास कोडीन। तो पेरिफेरल स्टिमुलाई जो हमारे जो यानी लब, और पेरिफेरल स्टिमुलाई का मतलब जो हमारे ट्रैकिया से या ब्रोंकिया से जो स्टिमुलाई जा रहा है उसकी सेंसिटिविटी जो कफ सेंटर में ब्रेन में मौजूद है उसको डिक्रीज कर देता है, जिसकी वजह से जो रिएक्शन ब्रेन जो रिएक्शन के लिए ऑर्डर करता है ऑर्गन को, वो रिएक्शन नहीं आ पाता, कफिंग डिक्रीज हो जाती है। जिसकी वजह से आपके पास जो लास्ट इफेक्ट आता है वो क्या होता है? म्यूकस सिक्रीशन डिक्रीज हो जाती है। सप्रेस कफ सेंटर फॉर 6 आवर, ये आपके पास 6 आवर्स तक कफ सेंटर को सप्रेस करता है, कफिंग को स्टॉप रखता है। फाउल कोडिंग, सिमिलर इन एक्शन बट लॉन्गर ड्यूरेशन, आपके पास सिमिलर एक्शन में लेकिन इसका ड्यूरेशन लॉन्ग है, दैट इज 12 आवर। मींस के जो हमने कोडीन का इफेक्ट पड़ा वही फाउल कोडिन का इफेक्ट है, लेकिन इसका ड्यूरेशन ऑफ एक्शन 12 आवर्स का है। नॉस्केपिन, ओपियम अल्कलॉइड ऑफ बेंजोआइसोक्विनोलिन, ये आपके पास जो बेंजोआइसोक्विनोलिन का ओपियम अल्कलॉइड है। इक्विपोटेंट एंटीटसिस, जैसे कोडीन इफेक्टिव है वैसे नॉस्केपिन भी इफेक्टिव है, बट आपके पास लाइक अ कोडीन एनाल्जेसिक एंड डिपेंडेंसी इफेक्ट नहीं रखता, जबकि कोडीन में एनाल्जेसिक इफेक्ट भी मौजूद है और डिपेंडेंसी भी प्रोड्यूस कर सकता है। एडवर्स इफेक्ट इन तमाम के क्या है? ओपियाइड्स के सीएनएस एंड रेस्पिरेटरी डिप्रेशन, सीएनएस को और यानी सेंट्रल नर्वस सिस्टम को और रेस्पिरेटरी सिस्टम को डिप्रेस कर देता है और एडिक्टिव पोटेंशियल रखता है। मींस अगर कोई इसे ले तो उसके अंदर एडिक्शन बढ़ जाती है, वो चाहता है बार बार ले, वो बॉडी उसकी डिपेंडेंट होने लगती है, डिपेंडेंसी बढ़ जाती है।
नॉन ओपियोइड्स कौन से हैं आपके पास? डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन सिमिलर इन एक्शन एज कोडीन बट डू नॉट डिक्रीज म्यूकोसिलर रिएक्शन। म्यूकोसिलर रिएक्शन को डिक्रीज नहीं करता लाइक कोडीन, मींस कि म्यूकोसिलर रिएक्शन अपनी जगह मौजूद रहता है। फ्री ऑफ एडिक्टिव, इसके अंदर एडिक्शन नहीं होती। प्रोड्यूस लेस कॉन्स्टिपेशन देन कोडीन, कोडीन जैसे कॉन्स्टिपेशन प्रोड्यूस करते, कॉन्स्टिपेशन प्रोड्यूस नहीं करता, एडिक्शन प्रोड्यूस नहीं करता। लेवोप्रोपोक्सिफेन, इट इज डिवॉइड ऑफ ओपियोइड इफेक्ट बट हैव एंटीडेप्रेसिव इफेक्ट। ओपियोइड टाइप के इफेक्ट मीन डिपेंडेंसी लाइक इफेक्ट में से मौजूद नहीं है। इसमें जो है आपके पास एडिक्शन का इफेक्ट मौजूद नहीं है, लेकिन एंटीडेप्रेसिव इफेक्ट मौजूद है। ऑल्सो प्रोड्यूसेस, लेकिन ये आपके पास ऑल्दो की डिपेंडेंसी और एडिक्शन प्रोड्यूस नहीं करता, लेकिन सेडिशन प्रोड्यूस करता है। बोथ ड्रग्स आर सेफ, नॉन एडिक्टिव एंड डज नॉट कॉज सीएनएस एंड रेस्पिरेटरी डिप्रेशन। दोनों ड्रग आपके पास सेफ है, एडिक्शन प्रोड्यूस नहीं करती, लेकिन सीएनएस और रेस्पिरेटरी डिप्रेशन प्रोड्यूस करती हैं। कॉन्ट्राइंडिकेटेड इन पेशेंट विद नोन हाइपरसेंसिटिविटी टू ड्रग, उन पेशेंट के अंदर कॉन्ट्राइंडिकेटेड है जिनमें पता है कि ये इस पेशेंट को इससे एलर्जी है, तो कॉन्ट्राइंडिकेटेडली आप इन ऐसी ड्रग्स को यूज करें जो कि हाइपर सेंसिटिव है इन ड्रग्स के लिए पेशेंट्स। ओपियोइड एंटीडेप्रेसेंट आर कॉन्ट्राइंडिकेटेड इन प्रीमेच्योर इन्फेंट्स, ओपियोइड के एंटीडेप्रेसेंट एजेंट जो हैं वो प्रीमेच्योर इन्फेंट्स के अंदर यानी हम उन्हें नहीं दे सकते प्रीमेच्योर इन्फेंट को, या ड्यूरिंग लेबर जबकि प्रीमेच्योर इन्फेंट की डिलीवरी हो रही हो, क्योंकि रेस्पिरेटरी सिस्टम को डिप्रेस कर देता है। इस कंडीशन में इस प्रीमेच्योर बेबी का रेस्पिरेटरी सिस्टम डिप्रेस हो जाएगा। यूज विद कॉशन इन पेशेंट, किन पेशेंट्स के अंदर हमें कॉन्शियसली यूज करना चाहिए जिन्हें परसिस्टेंट और क्रोनिक कफ हो, यानी कि वो हर वक्त कफ रहता हो। कफ अकॉम्पेनिड बाय एक्सेसिव सिक्रीशन, ऐसा कफ हो जो कि जिसके अंदर सिक्रीशन एक्सेसिवली हो रही हो, हाई फीवर हो, रैश या परसिस्टेंट हेडेक रहता हो और नोजिया और वॉमिटिंग हो। तो यहाँ पे हमारा ये कफ की ट्रीटमेंट भी आपके पास